iPhone 12 mini basically comes in this box और ये है मेरा iPhone 12 mini. बहुत ही प्यारा फ़ोन है, बहुत क्यूट फ़ोन है तो और इसका साइज़ बहुत ही मेरे लिए बहुत ज़्यादा परफेक्ट है. तो इसलिए अब मैं दिखाता हूँ कि मैंने इस फ़ोन को क्यों लिया ओवर 12, 12 प्रो और 12 प्रो मैक्स. और बेसिकली मैंने अपने XR से अपग्रेड क्यों किया टू 12 mini. Me in my eyes and you show me a facade. Show me a facade. How you gonna lie when you look me in my eyes and you show me a facade? Show me a facade. You a lie. You a front. You say anything long as you get what you want. Tryna play me like a fool, homie. I am not a clown. It ain't nothing but a game, cause all you do is mess around. Now I'm on the verge of a meltdown. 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 I should have known when I met her back at Midtown at Dogwood when I was going through her. मेरे पीछे देख रहे हो जैसे कि सिक्योरिटी हर जगह है एंड यहां पे लाइनअप हुआ हुआ है तो प्रॉपर फोन को लेने के लिए बहुत लंबा लाइनअप है. Never get it back. You wanted that. Used to hate when I didn't want to hang. I noticed that. Used to talking about your ex Jake with your next Jack. Used to messing with them white boys. Now she went black. Wait a minute. Guess you went and got yourself a real life. Got yourself some booty shots and live full up. You just get बहुत ही ज्यादा रश है. इन्होंने क्या किया है कि छोटी छोटी लाइंस बनाई हैं, प्रॉपर सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन कर रहे हैं. सो इस वजह से क्या है कि आधे लोग जो हैं वो मॉल के बाहर भी हैं. तो मेरे को ऑलमोस्ट 2 घंटे के अराउंड वेट करने के बाद अब मेरी बारी आ चुकी है एंड रश जो है वो बहुत ज़्यादा था बाहर तक था. When you looking in my eyes and you say you down for the cause but you really here for the ride. You ain't really feeding no sheep. You're a canine in disguise. Should have never gave you nothing but a funky high five. I know we can't go back in time but I wish I could rewind and get back all that money that I spent every nickel and dime cause you a lie. Oh, you a front. You gon' say anything as long as you get what you want. Went and got yourself a new man. It ain't even been a month. I feel sorry for your boo, cause he don't know what he signed up for. Do he? Ooh, yeah. I heard that you met him at the bar, Louie. Hope you don't try to do him like you tried to do me, baby. You a cold blooded killer like Stewie. Cause up close, baby, you a ghost. You a demon, and you should float. Get out the way, and just go. And just go, and just float. And just float. Float like a balloon, apple, empty bottle, cork, styrofoam, and most dead bodies. You killing me, homicide. My phone, iPhone 12 mini. I should have been better laced, cause I failed too many times. If money the root of evil, and you call yourself a dime, you gotta be penny wise, you gotta be penny wise. You gotta be penny wise. Cause up close, baby, you a ghost. फाइनली गाइज हम पहुंच चुके हैं यहाँ पे iPhone 12 mini लेने के बाद और ये है मेरे सामने iPhone 12 mini जो मैं आपको दिखा दूँ. बहुत ही प्यारा फ़ोन है, बहुत ही अच्छा कलर है. अगर आप इसको देखें यहाँ पे बहुत प्यारा फ़ोन है. सो अब मैं आपको ये बता दूँ कि इसकी अनबॉक्सिंग जो है वो बेसिकली एक टेक चैनल पे आएगी जिसका नाम है क्रिएटर शेड. तो आप इसकी पूरी अनबॉक्सिंग देख सकते हैं. एक मैं स्पेशल फीचर हो रहा हूँ उस चैनल पे. सो मेरी पूरी वीडियो आएगी उस चैनल पे एंड क्रिएटर शेड जो कि बहुत ही अच्छी वीडियोज़ बनाता है व्हेन इट कम्स टू न्यू गैजेट्स, न्यू डिवाइसेस, जैसे ड्रोन्स हो गए, गोप्रो कैमराज, डिफरेंट काइंड ऑफ मोबाइल फ़ोन्स. तो आप वहाँ जाके मेरी ये अनबॉक्सिंग वीडियो देख सकते हैं iPhone 12 mini की. अब करते हैं iPhone 12 mini की कि मुझे 12 mini लेने की क्या ज़रूरत पड़ी. जैसा कि आपको पता है कि मैं हूँ एक ब्लॉगर एंड ब्लॉगर के लिए क्वालिटी ऑफ वीडियो होती है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है एक ब्लॉगर के लिए. और उसी के साथ सेम टाइम पे ऑडियो बहुत ज़्यादा मैटर करती है. आपको बता दूँ कि कनाडा में iPhones लेने कोई बहुत बड़ी डील नहीं है. आप 12 Pro Max दैट टू 512 GB लेना बहुत ही आसानी से ले सकते हैं. बट मेरा प्राइमरी रीज़न ये था कि iPhone 12 mini लेने का, जो कि मैं ऑलरेडी iPhone XR यूज़ कर रहा था. क्योंकि iPhone 12 में जो 12 सीरीज़ है इसमें एक वाइड एंगल लेंस है एंड मैं iPhone 11 से ही वेट कर रहा था कि मैं एक वाइड एंगल वाला लेंस कैमरा ले लूँ. बट डिज़ाइन एंड एवरीथिंग वॉज ऑलमोस्ट सेम. सो आई थॉट आई शुड वेट फॉर अनदर मॉडल जो कि इसमें बहुत ही ज़्यादा इन्होंने चेंजेस लाए हैं, जैसे कि अल्ट्रा वाइड एंगल. अभी आप जो रिकॉर्डिंग देख रहे हो ये है मेरे 12 मिनी पे. सो जो कैमरा वाइज आज की डेट में आईफोन ने बहुत ही ज़्यादा अपग्रेडेशन की है. कैमरा की क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है. बेस्ट पार्ट जो मुझे इस फ़ोन का लगा और जिस वजह से मैंने इस आईफोन को लिया वो है इसका अल्ट्रा वाइड एंगल, जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है व्हेन इट कम्स टू व्लॉगिंग. एक व्लॉगर को उसका कैमरा और उसकी ऑडियो बहुत ज़्यादा मैटर करती है. अब अगर मैं आपको दिखा दूँ यहाँ पे जो सेटअप है मेरे पास मेरे कैमरे का, सो ये है DSLR कैमरा और इसके ऊपर जो ये माइक लगा हुआ है ये है ऑलमोस्ट ये एक प्रोफेशनल माइक रोड का. तो अगर आप ये पूरा सेटअप अगर आप देखते हैं जो कि ट्राईपॉड पे लगा हुआ है,
ये सेटअप का कंपैरिजन व्हेन कंपेयर टू आईफोन्स आप नहीं कर सकते, बट स्टिल आज की डेट में जो आईफोन अपने अंदर एक स्टेबलाइजेशन फैक्टर लेके आता है, जैसे कि एक व्लॉगर को आज की डेट में जो स्टेबलाइजेशन वाइल वॉकिंग, अगर मुझे कोई अपनी वीडियो को शूट करना पड़ता है तो वो बहुत ही ज़्यादा मैटर। अब यहाँ पे जो मैं बात कर रहा हूँ ये आईफोन 12 मिनी में, और यहाँ पे जो मैं बात कर रहा हूँ ये है DSLR कैमरा। अब इन दोनों के सेटअप में बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस है। हालांकि अभी मैंने जो आईफोन 12 मिनी के साथ अपना एक ऑसमो मोबाइल 2 गिम्बल लगाया हुआ है, गिम्बल बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है व्हेन इट कम्स टू वीडियो स्टेबलाइजेशन। अब मेरे को एज अ व्लॉगर, अगर मैं चलता हूँ और मैं कहीं पर भी जाके बात करता हूँ तो वो एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर प्ले करते हैं। कई वीडियोस बनाए, जैसा कि आपने मेरी देखा होगा नोवास्कोशिया हेलीफैक्स की, तो वो सारी वीडियोस अगर जब मैं देखता हूँ तो उसमें थोड़ी सी स्टेबलाइजेशन की कमी थी, क्योंकि जब आप स्ट्रीट पे वॉक कर रहे हो या फिर आपने जगह जगह जाके ट्रैवल की वीडियोस बनानी, वो बहुत मैटर करता है कि आपके पास एक स्टेबलाइजेशन होना चाहिए कैमरे में, जो कि DSLR में कहीं ना कहीं लैक करता है। रीज़न ये था कि मुझे एक वीडियो स्टेबलाइजेशन एंड साथ में एक वाइड एंगल लेंस की ज़रूरत थी, एंड आई वॉन्टेड अ कैमरा जिसको मैं ऑन द गो मैं इसको यूज़ कर सकूँ। अभी मैं चाहता हूँ कि मैं इसको कुछ दिन तक यूज़ करूँ आईफोन को, एंड उसके बाद मैं आपको बताऊँ कि किस तरह की इसकी इमेज क्वालिटी है। एंड इनफैक्ट आई वॉज प्लानिंग कि मैं इस पूरी वीडियो को एक आईफोन 12 मिनी में ही बनाऊँगा, सो दैट कि आपको पता चल पाएगा बेटर तरीके से कि इसकी क्या यूटिलाइजेशन है मेरे चैनल के लिए, एंड क्यों मैंने इस चीज़ को आईफोन XR होने के बावजूद मैंने 12 मिनी के लिए इतने पैसे लगाए। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास ऑलरेडी आईफोन X या कोई भी मॉडल है और यू आर ए मॉडरेट यूज़र, आपको कोई एज सच वीडियोग्राफी या फोटोग्राफी का बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं होता, सो यू नीड नॉट टू अपग्रेड टू अ न्यूअर फ़ोन या फिर इतने पैसे खर्चने की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरे लिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एज एन एसेट यूज़ हो रहा है, क्योंकि एक नया कैमरा आने से नई वीडियो क्वालिटी होगी, एक वाइड एंगल आने से मैं ज़्यादा बेटर चीज़ों को कैप्चर कर पाऊँगा, और अगर चाहता हूँ कि मैं इसको कुछ दिन तक यूज़ करूँ आईफोन को, उसके बाद मैं आपको बताऊँ कि किस तरह की इसकी इमेज क्वालिटी है। एंड इनफैक्ट आई वॉज प्लानिंग कि मैं इस पूरी वीडियो को एक आईफोन 12 मिनी में ही बनाऊँगा, सो दैट आप सबको पता चलेगा क्या यूटिलाइजेशन है मेरे चैनल के लिए, एंड क्यों मैंने इस चीज़ को आईफोन XR होने के बावजूद मैंने 12 मिनी के लिए इतने पैसे लगाए। एंड साथ ही मैं आईफोन 12 के अंदर इन्होंने एक जो नाइट मोड जो इसका फीचर लेके आए हैं वो भी बहुत ही अच्छा रहेगा। यहाँ पे मैंने कुछ पिक्चर्स क्लिक की थी जो मैं अभी आपको डाल देता हूँ, आप देखना कि मैंने रात के टाइम पर पिक्चर्स क्लिक किए हैं और ये कितनी अच्छी पिक्चर्स आई हैं आईफोन 12 मिनी के कैमरे से। बाकी मैं आपको अब सेम एंगल से दिखा देता हूँ, तो आप देख सकते हैं कि मेरे सामने ये, मैं अभी आईफोन 12 मिनी में बात कर रहा हूँ और अब मैं बात कर रहा हूँ DSLR में, सो आप ये देख सकते हैं कि दोनों के अंदर वीडियो क्वालिटी का फ़र्क। अब मैं बात कर रहा हूँ 12 मिनी में और अब मैं बात कर रहा हूँ DSLR में, सो ये दोनों क्वालिटीज़ का फ़र्क आप देख सकते हैं। तो अगर मेरे लिए ये यूटिलाइजेशन का है तो इसलिए मैंने इतने पैसे खर्चे। बाकी मुझे नहीं लगता कि मुझे 12 प्रो लेना चाहिए था या 12 प्रो मैक्स लेना चाहिए था। वन ऑफ द मेजर रीजन इसका कि मेरे को फ़ोन एक पोर्टेबल ज़्यादा अच्छा लगता है, ज़्यादा कन्वीनियंट होता है, छोटे स्क्रीन साइज़ तो वो मुझे को ज़्यादा अच्छे लगते हैं, मेरे लिए ज़्यादा कन्वीनियंट होते हैं, तो इस वजह से मैंने लिया। बाकी लाइडर स्कैनर आई बिलीव कि इस जस्ट फर्स्ट जनरेशन अभी आया है 12 प्रो मैक्स में, तो वो आने विद टाइम वो ज़्यादा बेटर हो जाएगा। तो आने वाले टाइम में मे बी नेक्स्ट ईयर आई विल गेट आईफोन 13 और 14, तो वो सारी चीज़ें चलती रहती हैं। वन ऑफ द फेवरेट फ़ोन्स रहा है अपने टाइम का वो है आईफोन 5S, तो जो मैं आपके सामने लेके आया हूँ ये मेरे को 2014 में मैंने लिया था, मेरी सिस्टर ने मुझे इंग्लैंड से भेजा था, तो ये फ़ोन तब से मेरे पास पड़ा हुआ है। एंड अगर मैं आपको दिखाऊँ कि आईफोन 12 मिनी जो मैंने आज लिया, सो इन दोनों फ़ोन्स के स्क्रीन एंड बेसिकली बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है। इसका जो स्क्रीन साइज़ था वो 4.5 इंचेस था, जो कि अगर आप स्क्रीन कंपैरिजन करें तो वो बहुत ज़्यादा होगा, जैसे इसका 5.4 है, इसका 4.5 था, बहुत ज़्यादा है। बट अगर आप शेप देखें, आई मीन लाइक इफ़ यू सी द लेंथ एंड साइज ऑफ दिस, सो ये अगर आप ये देखें तो ये बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है, ऑलमोस्ट सिमिलर साइज़ के हैं। एंड जो इसकी विड्थ है अगर आप देखें तो ये विड्थ वाइज थोड़ा सा जो आईफोन 12 मिनी है वो थोड़ा सा ज़्यादा विड्थ वाइज बड़ा है एंड लेंथ वाइज थोड़ा सा बड़ा है। सो अगर आपको ये फॉर्म फैक्टर पसंद थी आईफोन 5S की बैक इन 2014, 15 और मे बी 2013 के अराउंड जो 4S, 5S आए थे, अगर आपको ये शेप पसंद थी तो डेफिनेटली यू कैन गो फॉर दिस फ़ोन 12 बेसिकली और 12 मिनी। एंड अगर आपको ये स्क्रीन साइज वॉज ओके फॉर यू एंड आफ्टर दैट फ़ोन्स बहुत सारे चेंज हुए, स्क्रीन साइज बहुत बड़े बड़े आने लगे, बेसिकली मुझे समझ नहीं आता कि टैबलेट इतने बड़े बड़े आप लेके करते क्या हैं, सो इट्स ओके इफ़ यू ट्रैवल अ लॉट एंड यू वॉच वीडियोज़ ऑन इट तो वो समझ आता है, बट अदरवाइज इफ़ यू जस्ट वॉन्ट टू यूज़ एज अ गुड कैमरा एंड फोन फॉर अ फोन, तो फिर मुझे लगता है कि 12 मिनी वुड बी अ वेरी गुड चॉइस फॉर यू। विद दैट इफ़ यू आर ऑन अ बजट टू, सो यू कैन डेफिनेटली गो फॉर 12 मिनी, क्योंकि इसकी जो प्राइसिंग है
इट्स एट अ वेरी गुड प्राइस. 128 GB मुझे कॉस्ट किया 67,300 रुपीज़ का इंडियन, अगर मैं कन्वर्ट करता हूँ यहाँ पे मुझे पड़ा $1,185 का. बाकी दिस इज़ एवरीथिंग फॉर नाउ. बाकी आप फुल वीडियो अनबॉक्सिंग देख सकते हैं मेरे दोस्त के चैनल पे, एक टेक चैनल पे जिसका नाम है क्रिएटर शेड, एंड उनका जो वीडियोज़ बनाते हैं उनका नाम है हिमांशु शर्मा, ही इज़ अ गुड फ्रेंड ऑफ माइंड. सो आप उसके चैनल पर पूरी अनबॉक्सिंग देख सकते हैं आईफोन 12 मिनी की. सो बाकी फर्स्ट इंप्रेशंस यही थे इस वीडियो के, एंड मैं सोच रहा हूँ कि मैं नेक्स्ट वीक तक मोस्टली एक इसका पूरा वीक यूज़ करके इसका फिर रिव्यू दूंगा आपको, एंड आई विल शॉट दैट वीडियो ऑन आईफोन 12 मिनी itself. So bane rahiyega, hope you like this video, and thank you so much for giving me that much love, and we are reaching to 500 subscribers now, so it feels great. Thank you so much once again, take care, bye bye.